मैं हूं डॉक्टर काजी अंसर अली और विंटर कफ़ सीज़न चल रहा है, तो कफ़ की आज 23rd रेमेडी मैं आपसे शेयर करूंगा। आज की जो रेमेडी है उसमें कफ़ ऐसी होती है कि आपको रात को ज़रा सा प्रेशर पड़े छाती पर या ठंडी हवा का झोंका आ जाए, हवा पड़ते ही आपको खांसी जो है ना इरिटेट करती है और कफ़ ज़्यादा हो जाती है। और आप जब बिस्तर के अंदर मुँह कर लेते हैं, ब्लैंकेट को अपने मुँह के ऊपर ले लेते हैं और हवा को बंद कर देते हैं, तो खांसी आपकी बेहतर हो जाती है। और एक टिकलिंग सेंसेशन होती है थ्रोट के अंदर, इरिटेशन सी रहती है और कफ़ स्टार्ट हो जाती है। वो ड्राई सा कफ़ होता है और साथ में आपका जो ये बोन है क्लेविकल, इसमें कफ़ के साथ आपकी बोन के ऊपर भी पेन होता है। तो ये रेमेडी है रोमेक्स को 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम लेने से ये वाली कफ़ ठीक हो जाएगी। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।